सर्दी खांसी और जुकाम ठीक करने का यह घरेलू इलाज बड़े बड़े डॉक्टर भी नहीं बताएंगे, नहीं तो उनका धंधा ही बंद हो जाएगा। लेकिन इससे पहले अगर आपके घर में आदी है तो उसे गैस पर भूनकर छोटे छोटे टुकड़े में काटकर मिक्सर जार में डालकर इसका पेस्ट बना लेना। अब इसे एक पैन में डालकर इसे अच्छी तरह से भून लेना। भून जाने के बाद इसमें एक बाउल गुड़ डाल देना, थोड़ी सी सेंधा नमक और थोड़ी सी हल्दी डाल देना और लास्ट में एक चम्मच काली मिर्च पाउडर डालकर इसे अच्छी तरह से भून लेना जब तक पैन से छोटे छोटे बुलबुले नहीं निकलने लगे। और जब पक जाए तो इसे एक पेपर पर कैंडी के शेप में छोटे छोटे डाल देना। यह सूख जाए तो इसके ऊपर काला नमक डालकर एक कैंडी खा लेना। इससे आपके सर्दी खांसी जुकाम 100 सालों के लिए छुट्टी हो जाएगी।